गिनेंगे 3 में स्टार्ट हो जाएगा। 1 2 3। टू माय न्यू ब्लॉग। सो गाइज आज का ब्लॉग बहुत ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज आर्यन में रेस होने वाला है। और आर्यन देखिए कौन सा स्केटिंग शूज पहना हुआ है। तो आज आर्यन और एक और लड़का है जो उससे रेस होने वाला है, ये सामने खड़ा है उससे। और दोनों में से देखते हैं कौन जीतेगा। जो भी जीतेगा और उसको आज हम लोग ले जाने के खिलाने के लिए, ठीक। तो हम लोग अभी सबको ही है और देखते हैं कि कौन जीतता है। एक रोज जो रहेगा सिंपल जो नॉर्मल या चप्पल पहने रहेगा, और दूसरा है जो आर्यन स्केटिंग शूज पहना है। और दोनों में से कौन जीतता है वही देखेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा और चलते हैं वीडियो की ओर। अभी आर्यन से पूछ लेते हैं कि क्या मतलब कौन जीतेगा, और सूरज से भी। तो कौन जीतेगा दोनों में? बता तू कौन जीत, तुम जीत सकता है कि हम जीत सकते हैं? हम चैलेंज के साथ कह सकते हैं, इसको हरा के रहेंगे। मैं जीतूंगा बोलो मैं जीतूंगा बोलो बोलो मैं जीतूंगा। आर्यन कौन जीतेगा? आई कैन विन। ए सूरज बोल मैं जीतूंगा। ए आर्यन कौन जीतेगा? आई विन। तो गाइज अभी देखते हैं, रेस होने वाला है तो देखते रहिएगा आप। रेस स्टार्ट होने वाला है और ये लाइन रहेगा हमारा यहाँ से यहाँ तक। लाइन भी दिखा दीजिए, थोड़ा दूर हो जाएगा। ये हमारा लाइन रहेगा और रेस जो स्टार्ट होने वाला है यहाँ से स्टार्ट होगा और 3 स्टेप में रेस होगा, ठीक ना। यहाँ से यहाँ तक फर्स्ट रहेगा और जो आगे जहाँ मेरा फर्स्ट वाला जो कैमरा जो लास्ट सबसे कैमरा है वहाँ पे जो दोनों में से पहले पहुँच जाएगा वही विन होगा और वही जाएगा ढाबा पे खाने के लिए। तो आगे देखते रहिए। और आर्यन कौन कर रहा है? सूरज है और आर्यन है। सूरज आर्यन दोनों में रेस होने वाला है। और सूरज जो है नॉर्मल चप्पल पे रेस करेगा और आर्यन जो है ये देखिए स्केटिंग शूज पहना है। और दोनों में से देखते हैं कि कौन जीतेगा। तो गाइस जीतेंगे। अब रेस स्टार्ट होने वाला है, चलिए स्टार्ट होने वाला है। और इधर देखिए हमारे दर्शक लोग बैठे हुए हैं वहाँ पे, ताकि बहुत भीड़ लगा है। इधर देखिए सब कोई देखने के लिए बैठा है सब। और यहाँ भी कुछ लोग हैं जो छुप रहे हैं अभी। और अभी स्टार्ट होने वाला है, बहुत मजेदार वीडियो है। तो अब रेस स्टार्ट हो, 3 गिनेंगे 3 में स्टार्ट हो जाएगा। 1 2 3। ये है फिनिशिंग लाइन, अभी स्टार्ट हो चुका है मैच। देख आ गए लोग, लाइन वहाँ दिख रहा होगा आपको। आर्यन जीत गया। कौन विनर है? आर्यन विनर हो गया। अब आर्यन को ले जा रहे हैं हम लोग ढाबा में, भर पेट खिलाएंगे खूब। और आज पार्टी होगा, पार्टी। हारने वाला पार्टी देगा कौन? सूरज पार्टी देगा। भाई लोटा दिखा रहा है। तो गाइस सूरज पार्टी देगा। चैनल को लाइक शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए लाइक कर दीजिए। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।